आते हैं कुछ ताज़ा खबर। धर्म नहीं, आरक्षण बचाने उठाए आवाज। आरक्षण बचाओ यात्रा में दल से एडवोकेट प्रकाश आंबेडकर। पाटनपुरी के खूनी नदी में मृत अवस्था में दिखाई दिया युवक। खामगांव सामान्य अस्पताल में ऑटोमेटिक फायर सेफ्टी यंत्र का काम पूरा, अस्पताल प्रशासन ने लिया ट्रायल। मारपीट कर युवकों को सड़क हादसे में घायल की मृत्यु। और साप्ताहिक बाजार से हो गया चुनाव। समाचार विस्तार से। ओबीसी को आरक्षण कब मिला यह हम में से कई लोगों को पता नहीं, लेकिन इसके लिए हमारे पूर्वजों ने लड़ाई लड़ी थी और आरक्षण प्राप्त किया था। हमें भी आने वाली पीढ़ी के लिए लड़ना होगा, ऐसा प्रतिपादन वंचित बहुजन आघाड़ी के अध्यक्ष एडवोकेट प्रकाश आंबेडकर ने किया। वे आरक्षण बचाओ यात्रा के चलते रविवार को जिला दौरे पर आए थे। स्थानीय टिम्बर भवन में आयोजित सभा में उन्होंने उपस्थित कार्यकर्ता और नागरिकों का मार्गदर्शन किया। आरक्षण बचाओ यात्रा यवतमाल के बाद आर्मी और दिग्गज कोच आयोजित जनसभा में संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि वे गरीब मराठाओं को आरक्षण देने के पक्ष में हैं, लेकिन यह आरक्षण ओबीसी कोटा से न देते हुए अलग से दिया जाना चाहिए। हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने अनुसूचित जाति जनजाति के लिए क्रिमिलियर की शर्त लगाने का निर्णय लिया है। यह खतरे की घंटी है। उन्होंने कहा कि आज कई लोग आरक्षण देने का दावा करते हैं, लेकिन ऐसा संभव होता दिखाई नहीं देता। इसके लिए जातिवार जनगणना की आवश्यकता है। दूसरी ओर आरक्षण पर न्यायालय ने स्थगिति लगाई हुई है, ऐसे में यह संभव दिखाई नहीं देता। उन्होंने कहा कि आरक्षण बचाने के लिए ओबीसी ने अपने 100 विधायक विधान भवन में भेजने का आह्वान किया। संचालन शिवदास कांबळे ने था, आभार संघपाल कांबळे ने माना। इस समय वंचित बहुजन आघाड़ी जिलाध्यक्ष डॉक्टर नीरज वाघमारे ने अपने रक्त से बनाई हुई एडवोकेट आंबेडकर की प्रतिमा उन्हें भेंट दी। इस समय अविनाश भोसरीकर, मोहन राठौर, प्रियदर्शी तेलंग ने विचार रखा किए। मंच पर धर्मवती वासनिक, पुष्पा शिरसाट, सरला कसानी, मिलिंद पाटिल, विशाल बाग, विजया रोहनकर आदि उपस्थित थे। केलापुर तहसील के पाटनपुरी यहाँ शनिवार को दोपहर 2 बजे के समय खूनी नदी के बंधारे के पास भील समाज के युवक मछली पकड़ने के लिए गए हुए थे। युवक को बंधारे के पास एक युवक का पानी के बाहर हाथ दिखाई देने पर उस जगह पहुंचते ही वहां देखा कि एक मृतक इंसान फंसा हुआ दिखाई देने पर उस व्यक्ति ने पांडेतोड़ा पुलिस स्टेशन को जानकारी देते ही पांडेतोड़ा पुलिस स्टेशन की टीम 2 बजे खूनी नदी घटनास्थल पहुंची, लेकिन नदी में भारी मात्रा में पानी रहने के कारण पुलिस कर्मचारियों को बड़ी दिक्कतें हो रही थी। उसे समय 3 से 4 भील समाज के युवाओं की मदद लेकर घटनास्थल मृतक के पास पहुंचे। मृतक को निकालने के लिए 3 से 4 घंटे बड़ी मशक्कत के बाद मृतक को नदी के बाहर लाया गया। उसके पांडेतोड़ा पुलिस स्टेशन अंतर्गत 1 अगस्त को मिसिंग रिपोर्ट दर्ज की गई थी। मृतक की पहचान मधुकर पिंपले के तौर पर हुई है। मधुकर पिंपले 1 अगस्त से लापता होने की मिसिंग रिपोर्ट पांडेतोड़ा पुलिस स्टेशन में दर्ज की गई थी। उस आधार पर पुलिस ने संबंधित सभी घर के लोगों को फोन लगाकर संपर्क किया और मृतक के सभी रिश्तेदार पाटनपुरी यहाँ पहुंचे और मृतक की पहचान होने के बाद मृतक को कुटुंबियों के हाथों सौंपा गया। इस वक्त पाटनपुरी पुलिस स्टेशन के इंचार्ज रमाकांत भंडारे, एएसआई संजय रामगढ़े, जमादार राम राठौर, किशोर आर्य व सूर्यकांत गिरी मौजूद थे। इमरान खुशी की पिछले कुछ वर्षों में खामगांव जनरल अस्पताल में चिकित्सा सेवा सुविधाओं पर अधिक जोर दिया गया है और अब खामगांव जनरल अस्पताल आधुनिक अग्नि नियंत्रण प्रणाली से सुसज्जित है। इस सिस्टम को लगाने का काम पूरा हो चुका है और अस्पताल प्रशासन ने इसका ट्रायल भी ले लिया है। चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर नीलेश काकरे ने बताया कि यह आधुनिक स्वयंचलित प्रणाली जल्द ही चालू हो जाएगी। इससे पहले पिछले 3 साल में भंडारा के जिला सामान्य अस्पताल की गहन चिकित्सा इकाई में आग लगने से शिशु देखभाल इकाई के 10 मासूम बच्चों की मौत हुई। इसके अलावा बिलार के कोविड अस्पताल में आग लगने से 13 लोगों की मौत हो गई थी। इसी तरह राज्य में कुछ जगहों पर ऐसी घटनाएं हुई। इन घटनाओं से अस्पताल में फायर ऑडिट का सवाल खड़ा हो गया है। इसके बाद मेडिकल प्रशासन ने इस मामले को गंभीरता से लिया और सभी अस्पतालों में फायर कंट्रोल सिस्टम लागू करने के प्रयास शुरू कर दिए। इसके तहत पिछले 1.5 साल से सामान्य अस्पताल में फायर कंट्रोल सिस्टम लगाने का काम शुरू किया गया था। इसी बीच यह काम पूरा हो चुका है और पूरे अस्पताल में पानी की पाइपलाइन बिछा दी गई है।
और फायर अलार्म और स्प्रिंकलर लगा दिए गए हैं। 1.5 लाख लीटर क्षमता और 10,000 लीटर क्षमता की टंकियां स्थापित कर उनमें पंप लगाए गए हैं। ये सभी एडवांस ऑटोमेटिक सिस्टम है और अचानक आग लगने की स्थिति में आग पर तुरंत काबू पा लिया जाएगा। इस सिस्टम का ट्रायल हो चुका है। इस बार आग लगने की स्थिति में यह सिस्टम कैसे काम करेगा, कैसे आग पर काबू पाया जाएगा, इसका प्रदर्शन किया गया। इस अवसर पर अस्पताल के चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर निवेश तापड़े सहित सभी डॉक्टर एवं अस्पताल स्टाफ उपस्थित थे। खामगांव से मोहम्मद फारूक रिपोर्ट। फिलहाल जल्दी हाजिर होंगे आप। ज़ारा कलेक्शन लेटेस्ट ट्रेंड की शॉपिंग के लिए ज़ारा कलेक्शन अलग अलग वैरायटीज में दुल्हन ड्रेस लाचा, नायरा पैटर्न, गरारा, आलिया कट, क्रॉस टॉप, ट्राउजर पैटर्न, हाई क्वालिटी ड्रेसेस से बेहतर लुक दिखाई देता है। आज के फैशन युग में सारी नई वैरायटीज ज़ारा कलेक्शन में लाइकरा, जॉर्जेट, ऑर्गेन्जा, पटियाला, ड्रेस मटेरियल, रेडीमेड ड्रेस, कट पीस, वर्क, वेलवेट, सलवार सूट, कॉटन प्रिंटेड ब्रासो, मैचिंग कपड़े, रंगी बेरंगी दुपट्टे, लेगिन, लेस, सैटिन, मैजिक कपड़ों के साथ ही डिजिटल प्रिंट, क्रैश प्रिंटेड, क्लैप प्लेन नेट कॉटन। फैशन के मुताबिक खुद को बदलो। अच्छी पोशाक का पहनावा आत्मविश्वास को बढ़ाता है। ज़ारा कलेक्शन, मेन लाइन, नेहरू चौक, यवतमाल। ज़ारा कलेक्शन। आप न्यूज़ में फिर से एक बार स्वागत। शहर के अप्सरा टॉकीज मार्ग पर 2 युवकों ने मिलकर पैदल जा रहे युवक की जेब से जबरन 5,000 रुपए की नकद छीनकर मारपीट कर घायल कर दिया। यह घटना हाल ही में घटी है, जिसकी शिकायत शास्त्रीनगर गोदाम पर यवतमाल निवासी हरीश पवार ने यवतमाल शहर थाने में दी। शिकायत के मुताबिक फरियादी पैदल दोस्तों के साथ घर जा रहा था, तभी अप्सरा टॉकीज मार्ग पर विवेक उर्फ सन्नी कामले ने अन्य एक के साथ मिलकर जबरन फरियादी की जेब से 5,000 रुपए निकाल लिए। पैसे वापस मांगने पर मारपीट कर घायल किया। शिकायत पर पुलिस ने 2 लोगों के खिलाफ अपराध दर्ज किया है। अपने कब्जे की एसटी बस तेज गति पर लापरवाही से चलाकर जोरदार टक्कर मार दी। हादसे में गंभीर घायल युवक को नागपुर के सरकारी अस्पताल में भर्ती किया गया था। उपचार के दौरान युवक की मृत्यु हो गई है। यह घटना 1 जून को राठौर मंगल कार्यालय के पास हुई है। मृतक का नाम बड़गांव निवासी दीपक तांबा मसराम बताया गया है। घटना के बाद बड़गांव निवासी दुर्गा तांबा मसराम ने यवतमाल ग्रामीण पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराई है। एसटी बस वाहन क्रमांक MH31FC 3695 के चालक के खिलाफ 3 अगस्त को मामला दर्ज किया गया है। पालवा पुलिस थाना क्षेत्र के सदोबा सावली में साप्ताहिक बाजार परिसर से एक युवक की रुपया चोरी होने की घटना सामने आई है। यह घटना हाल ही में उजागर होते ही बारभाई तांडा निवासी गोपाल राठौर ने पालवा पुलिस थाने में शिकायत दी। शिकायत के मुताबिक फरियादी ने उक्त स्थान पर MH29AS 7890 नंबर की रुपया पार करके रखी थी। अज्ञात व्यक्ति ने रुपया चुरा ले गया। पालवा पुलिस ने अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ अपराध दर्ज किया है। एक बार फिर खबरदार हैं आज की खबरों पर। धर्म नहीं, आरक्षण बचाने उठाए आवाज। आरक्षण बचाओ यात्रा में घर के एडवोकेट प्रकाश आंबेडकर। पाटन बोली के खूनी नदी में मृत अवस्था में दिखाई दिया युवक। खामगांव सामान्य अस्पताल में ऑटोमेटिक फायर सेफ्टी यंत्र का काम पूरा। अस्पताल प्रशासन ने लिया ट्रायल। मारपीट कर युवक को लूट। सड़क हादसे में घायल की मृत्यु और साप्ताहिक बाजार से रुपया चुराई। इसी के साथ ही आज के समाचार समाप्त होते हैं। फिर से हाजिर होंगे आपके अपने आप तक न्यूज़ पर। जुल्म के खिलाफ इंसाफ की गुहार लगा रहे मजलूमों की पहुंचाने आवाज आ रहे हैं आप तक। शहर की हर हरकत पर नजर है। अगर भ्रष्टाचार को उजागर करने की आप में हिम्मत है तो आ रहे हैं आप तक। हॉस्पिटल, गांव हो या जंगल,
स्कूल हो या कॉलेज या फिर हो पुलिस स्टेशन, तहसील हो या कलेक्टर ऑफिस और फिर क्यों ना हो नगर परिषद, सभी की है आज की आवाज। मुझे इंसाफ चाहिए, तो आ रहे हैं हम आप तक। हमेशा आप देखते रहिए आप तक, क्योंकि उस पर मैं आती हूँ रोज रोज। सो आप जरूर देखें आप तक। आप तक न्यूज के साथ आप तक न्यूज यवतमाल, बोरुंडिया कॉम्प्लेक्स, विवेकानंद विद्यालय के पास यवतमाल। समाचार एवं विज्ञापन के लिए इन नंबरों पर संपर्क करें 9850353756, 9370994760।